कभी कभार हम पिछली ब्राइटनेस बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से कुछ एरिया जो वाइड एरिया होती है वो ओवर एक्सपोज हो जाती है, उसको क्लिपिंग बोलते हैं। ब्लैक एरिया ब्लैक हो जाना, सबसे ज़्यादा अगर वाइट एरिया बहुत वाइट हो जाना, तो क्लिपिंग में क्या है कि उस एरिया में आपको डिटेल कुछ भी नज़र आए, जिससे सिर्फ वाइट एरिया है तो वाइट नज़र आएगा, ब्लैक है तो ब्लैक नज़र आएगा। आज हम फोटोशॉप में वो तरीका सीखेंगे कि सिर्फ ब्राइटनेस अगर बढ़ानी है तो सिर्फ उस एरिया की ब्राइटनेस बढ़ाएंगे जो डार्क एरिया है, वाइट एरिया की नहीं, जो ऑलरेडी वाइट है उसको वैसे के वैसे रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं फिर। ये तस्वीर लास्ट टाइम दुबई में हम गए थे, दुबई कैनाल पे ईद पर बनाई हुई थी। लॉन्ग एक्सपोज शॉट है, इसकी थोड़ी सी ब्राइटनेस बढ़ाते हैं। ब्राइटनेस कंट्रास्ट क्लिक किया, ब्राइटनेस बढ़ा दी, फॉर एग्जाम्पल मैंने 60-61 रख दी। ओके, इसकी देखिए ओवर एक्सपोज हो गई, ये जगह ओवर एक्सपोज हो गई, ये जगह सारी ओवर एक्सपोज, जो लाइट एरिया है वो ऑलरेडी ओवर एक्सपोज हो गई। इसके लिए हम क्या करेंगे, लेयर की डबल क्लिक करेंगे, ब्लेंड ऑप्शन लेंगे, ब्लेंड ऑप्शन में हम यहाँ पे आएंगे, इसको थोड़ा सा इसके अंडरलाइन लेयर जो है इसको कम करेंगे, लेकिन इसको ज़्यादा कम करेंगे तो देखें आपकी जगह सही नज़र नहीं आ रही, ख़राब हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी। उसको यहाँ पे रखेंगे, इसको स्मूथ करना है, अगर हम इफेक्ट को हमने स्मूथ करना है, स्मूथ करने के लिए ऑल और ऑप्शन ऑल विंडो में ऑप्शन मैक में उसको प्रेस करके इस पर क्लिक करेंगे। ऑप्शन ये देखें, क्लिक किया, दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होगा, इस साइड पे ले जाएंगे तो स्मूथ करेंगे जो इफेक्ट है उसको, थोड़ा सा स्मूथ करेंगे, इसको एडजस्ट कर लें कहाँ तक आपने लेकर आना है। ओके, अभी थोड़ी सी स्मूथ कर लें। ओके, अभी देख लें बिफोर आफ्टर, ब्राइटनेस बढ़ा दी लेकिन जो एरिया ओवर एक्सपोज कोई भी एरिया नहीं है। अगर इस तरह आपने चाहा कि भाई इसकी ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मैंने जीरो के लिए बहुत ज़्यादा की थी, तो थोड़ा सा इसको डबल क्लिक करके ब्राइटनेस पे इस पर कम कर सकते हैं। ओके, नहीं तो आप यहाँ से ओपेसिटी भी इसकी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आई होप आज का ट्यूटोरियल आपको बहुत अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। कल दोबारा किसी नए ट्यूटोरियल के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।